ये इंडिका विस्टा है, 2009-10 मॉडल ये गाड़ी है। ये टिडिया इंजन है, इसमें बहुत सारा कट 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 का आवाज़ आ रहा है और एसी मतलब कंप्रेसर डायरेक्ट है। जाओ तो बाबू स्विच ऑन करो तो। स्विच ऑन करो, आवाज़ इसका सुनिएगा जो कट सिवा मतलब कट जैसा आवाज़ करता है। और फैन यहाँ चालू हो जाता है अपने आप, मतलब स्विच ऑन करने में ही। तो अभी दिखाते हैं। मेरे चैनल पर नए हैं तो कृपया करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन दबा दीजिए। देख रहे हैं फैन चालू हो गया है। स्विच काटो तो, स्विच काटो, स्विच काटो। देखिए बंद हो गया। स्विच ऑन करते ही मतलब इसका कंप्रेसर चालू हो जाता है, मतलब एसी कंप्रेसर चालू हो जाता है। तो इसका फॉल्ट बहुत छोटा सा है, तो वीडियो पर बने रहिए, आपको दिखाएंगे अच्छा तरीक़ा से। अगर वीडियो छोड़ के चल जाइएगा तो नहीं दिखाई देगा। स्टार्ट करके दिखाते हैं आपको। पहले स्टार्ट कर दो बाबू। देखिए स्टार्ट तो अभी कर रहे हैं, स्टार्ट भी नहीं हो रहा है, इसका लाइन भी गायब हो गया है। तो अभी प्रॉब्लम आपको बताते हैं। इसका फ्यूज यूज तो चेक कर लिए हैं, फ्यूज यूज सब ओके है। अभी तक देख रहे हैं स्विच ऑन में अभी तक पंखा चल रहा है। तो सबसे पहले नंबर आपको ये बैटरी दिख रहा है, बैटरी का लोकेशन, ये फ्यूज बॉक्स का लोकेशन। इसके ठीक बगल में इधर आपको दिख रहा होगा जो कि ये रेजिस्टेंस यहाँ पर डायोड लगा होता है, ठीक है, ये दिख रहा होगा आपको। देख रहे हैं यहाँ पर ये कपलर से वायर टूटा हुआ है, तो इसको हम अच्छी तरीक़ा से इसको हम जोड़ेंगे। सो देखते रहिएगा, काहे कि ये वायर टूटा हुआ था इसका रेजिस्टेंस का, तो फिर इसको हम कंप्लीट करेंगे। देख रहे हैं वायर जोड़ने का तरीका, वायर कैसे जोड़ा जाता है सही से। 10 नंबर बोल्ट भी लगाइए दे, ताकि यहाँ का नहीं ना हो। दोनों को मतलब मेर के लगाया जाता है, जो कि यहाँ से लूज कनेक्ट नहीं होगा। तो इसको हम कपलर को चेंज कर देते हैं, कपलर को चेंज करके लगा देते हैं, कंप्लीट हो जाएगा ये। अभी देख रहे हैं ये हम तार तो यहाँ पर जोड़ दिए हैं, दिखाई दे रहा होगा। इसका फ्यूज उड़ गया था अंदर में क्लस्टर का, इसलिए उस समय स्टार्ट नहीं हो रहा था गाड़ी। अभी इसको जोड़ने के बाद फिर क्लस्टर में लाइट नहीं आ रहा था, तो फिर हम फ्यूज चेक किए तो फ्यूज उड़ा हुआ था। कौन फ्यूज उड़ा हुआ था वो भी हम अभी बता देते हैं आपको। ये इंडिका विस्टा है, चेक कर सकते हैं। इंडिका विस्टा, इसमें तो लिखा भी नहीं हुआ है, लेकिन इंडिका विस्टा है। ये हैंड हटाओ वो। ये देख रहे हैं ये नीचे जो यहाँ पर लिखा हुआ है फ्लाशर और ABS, ठीक है। नीचे ये 20 नंबर जो यहाँ पर दिख रहा है, 20 नंबर, यही फ्यूज ख़राब था। मतलब यहाँ पर हम 20 नंबर अभी लगाए हैं स्टार्ट करने के लिए, इसमें लग जाएगा 10 नंबर। अभी ये 10 नंबर स्क्रू फ्यूज दिख रहा होगा जो उड़ा हुआ है। फ्यूज उड़ा हुआ था इसलिए उस समय स्टार्ट नहीं हो पाया था फर्स्ट टाइम में, जो आप लोग को नहीं बता पाए। नहीं तो वो कट का वो तो एसी का कंप्रेसर का तो उस समय सुन ही लिए थे आप, स्टार्ट नहीं सुने थे। स्टार्ट में कटकटाहट कितना था, बहुत ज़्यादा कटकटाहट था। तो अभी हम इसको कंप्लीट करेंगे। अभी हम बस कुछ ही देर में 10 नंबर फ्यूज लगा के। और बाबू स्टार्ट करो तो गाड़ी को, अभी गाड़ी को स्टार्ट करके बताते हैं। देख रहे हैं स्टार्ट हो गया। अभी देख रहे हैं फैन, गाड़ी बंद करो बाबू, काट के स्विच ऑन करो। देखिए अभी लाइन आया, चल गया, ठीक है। अभी इसको थोड़ा अपडेट होने में थोड़ा टाइम लग जाएगा, हल्का फुल्का अपडेट हो जाएगा। एक आधे बैटरी खुलेगा डलाएगा, सही हो जाएगा ये। फिर काट कर करो तो ऑन किया, अभी देखे काम नहीं किया, मतलब वो अपडेट हो जाएगा कुछ देर में, सही हो जाएगा। क्योंकि वहाँ से वायर कटा हुआ था तो वहीं से प्रॉब्लम था इसका। ये दिख रहा होगा आपको, जो था यहीं से प्रॉब्लम था। यहाँ पर दिख रहा होगा सारा कुछ। ये इसका कपलर हम चेंज कर दिए हैं। ये कपलर भी आपको हम बताते हैं कैसा कपलर इसमें था जो प्रॉब्लम दे रहा। देख रहे हैं कितना इसमें लगा हुआ है, मतलब पूरा एकदम कचरा लगा हुआ था। कचरा लग के ये
टूट गया था एगो वायर इसका। ये जो देख रहे हैं ये डाइवोड इसमें लगा होता है। इसमें आप 5408 डाइवोड लगा सकते हैं। अगर ये मतलब कभी कल जैसे कि अभी तो ये वायर टूटा हुआ था तो ऐसा हुआ, अगर ये डाइवोड भी शॉर्ट कर जाता है फिर भी ऐसा प्रॉब्लम आता है। इसलिए आप इसका डाइवोड भी चेक कर लिया कीजिए क्वांटिटी से। ख़राब है ये, मतलब क्वांटिटी में बीप का साउंड आ गया तो ये ख़राब है, शॉर्ट हो गया, ठीक है। तो आप 5408 डाइवोड बोलिएगा या 5407, तो आपको कहीं भी टीवी दुकान या कहीं भी मिल सकता है ये, वो लेके इसमें लगा सकते हैं। जो हम आपको अभी दिखाएंगे कैसा डाइवोड है। ये देख रहे हैं ये डाइवोड, इसमें नंबर तो सही से नहीं दिख रहा, वही 5408 है ये। नंबर आपको नहीं दिख पा रहा है, 5408 है इसमें लिखा हुआ। यही डाइवोड आपको मिल जाएगा, ये लेके आप इसमें लगा सकते हैं अगर वो शॉर्ट रहेगा तब। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसका प्रॉब्लम तो आप समझ ही गए कैसा था। बाबू स्टार्ट करो तो गाड़ी स्टार्ट करो। मारो। देख रहे हैं आवाज़ अब एकदम चकाचक हो गया। पहले बहुत कटकटा रहा, थोड़ा भी कटकटाहट नहीं है, एकदम हना आवाज़ कर रहा है। कोई दिक्कत नहीं है, अब प्रॉब्लम इसका सॉल्व हो गया। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई अच्छा सा वीडियो लेके। अगर मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं दोस्तों, तो कृपया करके मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबा दें, ताकि ऐसा वीडियो आपको मिलता रहे, ठीक है।